नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत हमारे चैनल में। और मैं हूं शेफ गिरीश दुबे और आज की रेसिपी शेयर करने जा रहा हूं आप लोगों के साथ में। उससे पहले कि आप लोगों ने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। चलिए हम स्टार्ट करते हैं और बड़े कमाल की रेसिपी देने वाला हूँ आप लोगों के लिए। तो चलिए आज की रेसिपी शेयर करते हैं आप लोगों के साथ में। मंगोलियन पनीर क्लासिक, और उसको बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए आप लोगों को दिखाते हैं। और काफ़ी टेस्टी और काफ़ी बढ़िया बनता है। तो चलिए सबसे पहले हमने पनीर लिया जो फिंगर में काट लिया है मंगोलियन पनीर क्लासिक के लिए। अरारोट चाहिए, ग्रोथ पाउडर और ब्लैक पेपर क्रश, गार्लिक चॉप, सॉल्ट, टमाटो केचप, चिल्ली पेस्ट, सोया सॉस, वाइट पेपर और रेड येलो कैप्सिकम जिसको हमने जूलियन कर लिया है, डायमंड कटिंग में सॉरी, और जिंजर जूलियन और लेमन जूस, चिल्ली फ्लेक्स, वेजिन सॉस। और ये देखिए इस तरीके से बाटल आएगी आपके लिए वेजिन सॉस की। तो आप मार्केट में बड़े इजी तरीके से मिल जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है इसको डालने से। तो चलिए और हम बनाना स्टार्ट करते हैं। थोड़ा हमें सैली चॉप चाहिए, स्प्रिंग ऑनियन चाहिए। तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं। थोड़ा चिल्ली पेस्ट डालेंगे, थोड़ा सा गार्लिक चॉप डालेंगे, ब्लैक पेपर थोड़ा सा, चिली फ्लेक्स थोड़ा सा, सारा हाफ टी स्पून डालना है सारा, और सॉल्ट जरा सा डालना है, ग्रोथ पाउडर जरा हाफ टी स्पून का हाफ टी स्पून डालना है। और मैं एक पोर्शन बना रहा हूँ। जरा सा लेमन जूस डालेंगे, टच करेंगे, और थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर, 1-2 टीस्पून कॉर्नफ्लोर टच करेंगे, इसमें डालेंगे और इसको मिला लेंगे। और इस तरीके से इसको हम मिक्स कर लेंगे, ये देखिए। और हमने इसको फ्राई करेंगे। और चलिए इसको हम फ्राई कर लेते हैं। इसकी कोटिंग करेंगे, डस्टिंग बोलते हैं जिसको। ये देखिए इस तरीके से कर लेंगे और इसको हम फ्राई कर लेंगे और इस तरीके से फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा गर्म में नहीं, ज़्यादा ठंडे में नहीं, मीडियम ऑयल में फ्राई करना है हमें पनीर के लिए। और ये देखिए इस तरीके से पनीर क्लासिक मंगोलियन पनीर। और चलिए आप लोगों देखो, हम सबसे पहले हमने ऑयल डाला 1 टेबल स्पून, और गार्लिक डालेंगे इसमें हम 1 टेबल स्पून, और जिंजर जूलियन डालेंगे थोड़ा सा, हाफ टी स्पून, पल टच करेंगे हल्का सा, मंगोलियन की क्लासिक पनीर। और देखिए थोड़ा सा बटर टच करेंगे, और हमने बटर डाला टी स्पून का हाफ टी स्पून बटर, टी स्पून चिली फ्लेक्स हाफ टी स्पून। और ये जो हमने वेजिटेबल काट के रखा है ये डालेंगे, कैप्सिकम, ऑनियन, रेड येलो बेल पेपर, स्प्रिंग ऑनियन जूलियन को टॉस करेंगे। ये रेडी हो गया। अब हम सॉस डालेंगे, चिल्ली सॉस, टमाटो केचप 1 टीस्पून, चिल्ली फ्लेक्स 1 टीस्पून, कौन सा भोजन सॉस 1 टीस्पून, थोड़ा सा वाटर डालेंगे, गरम पानी। हम इसलिए वेजिटेबल का बना के रखते हैं स्टॉक वाटर। इस तरीके से हमारी ग्रेवी रेडी हो जाएगी। थोड़ा सा सॉल्ट हाफ टी स्पून, और स्वाद अनुसार डालें आप लोग। और ग्रोथ पाउडर थोड़ा सा हाफ टी स्पून, वाइट पेपर हाफ टी स्पून, हम ग्रोथ पाउडर बोला, अरोमेटिक सीजनिंग। इसमें लेमन जूस डालेंगे, सोया सॉस टच करेंगे, हम जो बोले तो हाफ टी स्पून का हाफ टी स्पून सोया सॉस डालेंगे। और पनीर डाला इसको हम टॉस कर लेंगे, और स्प्रिंग ऑनियन डालेंगे और इसको हम टॉस करेंगे इस तरीके से। और एक नेक्स्ट होता है मंगोलियन पनीर, और इस तरीके से हम टॉस करेंगे। रेडी, और देखिए रेडी इस तरीके से हम डाल लेंगे, और ये देखिए प्लेटिंग करेंगे हम। और ये हमारा पनीर रेडी इस तरीके से आप लोग भी बना सकते हैं। और क्लासिक मंगोलियन पनीर हमारा रेडी इस तरीके से आप लोग भी रेडी कर सकते हो। काफ़ी टेस्टी है और काफ़ी अच्छा लगता है खाने में, तो ज़रूर ट्राई करें। और हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक कर दें। हमारा क्लासिक मंगोलियन पनीर रेडी इस तरीके से आप लोग भी रेडी कर सकते हो। काफ़ी टेस्टी और काफ़ी अच्छा लगता है खाने में, तो ज़रूर ट्राई करें। और हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें और शेयर कर दें। और थैंक यू। लाइक करना मत भूलिए, लाइक जरूर कर दें। और बेल आइकन नहीं दबाई तो बेल आइकन को आप लोग दबा लीजिए, तो आप लोगों को इस तरीके अपडेट मिलते रहेंगे और नई नई रेसिपी और काफ़ी टेस्टी। ज़रूर इसको ट्राई करें। थैंक यू।